अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। आज हम आपकी खिदमत में एक नई रेसिपी लेके हाज़िर हुए हैं। ये हम आज 3 तरह की बनाएंगे। एक चना चाट बनाएंगे, रशियन सलाद बनाएंगे और फ्रूट चाट क्रीम के साथ और बगैर क्रीम के बनाएंगे। और बनाते शुरू करते हैं। मैं चना चाट बना रही हूँ, उसके लिए मैंने आलू जो है वो बॉयल कर लिए थे, बाकी चने भी बॉयल कर लिए थे, बारीक सब्ज़ मिर्च बारीक काट ली थी, प्याज जो है वो भी बारीक काट लिए थे, थोड़े टमाटर जो है वो भी चॉप कर लिए थे बारीक। मैंने एक ये इमली का है जो सॉस से बनी हुई है, इसमें मैंने 1 चम्मच चाय वाली चीनी डाल के तो इसे मिक्स किया हुआ है। ये इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये आपकी अपनी मर्ज़ी, आप चाहें तो डाल सकते हैं, ना चाहें तो शामिल करेंगे। 1 टीस्पून मैं अपने दाल के हिसाब से ले रही हूँ, हाफ टीस्पून मैं लूँगी ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून भर के मैं लूँगी चाट मसाला, रशियन सलाद बनाना। तो रशियन सलाद बनाने के लिए ये मैंने गाजर जो है वो बॉयल की हुई है, मटर भी मैंने बॉयल कर लिए थे, ये मेरे पास थोड़े से एप्पल हैं, ये अनानास हैं, ये आलू बॉयल किए हुए हैं। आप अपनी मर्ज़ी से भी जो आपको पसंद हो, सब्ज़ी भी अपनी मर्ज़ी से ले सकते हैं, फ्रूट भी आप अपनी मर्ज़ी से ले सकते हैं। हम यही खाते हैं तो हमने ये लिए। और सबसे पहले हम तकरीबन 2 से 3 टेबल स्पून हम लेंगे मायोनेज़, इतना ही हम लेंगे, क्रीम लेंगे, शामिल करेंगे। तकरीबन 1 टेबल स्पून के बराबर हम इसमें कास्टिक शुगर शामिल करेंगे, फिर से मिक्स करेंगे, इसमें शामिल करेंगे हो चुका है। अब हम फ्रूट चाट बनाएंगे जो इस बगैर बनती है, क्रीम के बगैर। या जो है मैंने केले इसमें डाल लिए हैं, ये आड़ू है मेरे पास, ये डाल लिया। ये सेब है मेरे पास, आधे मैं डालूंगी और साथ में स्ट्रॉबेरी है, ये आम है, ये मैं डालूंगी आधे। ये थोड़े से अनार डालूंगी। तो ये जो है ये हम बगैर इसके बना रहे हैं। क्रीम के ये इस पे जाएगा, ऑरेंज है ये, इसमें जाएगा इसका रस। थोड़ी सी आधी टीस्पून जो है वो मैं डालूंगी इसमें शुगर, हाफ टीस्पून के बराबर मैं इसमें डालूंगी चाट मसाला, हमारी बगैर ये जो बगैर क्रीम के फ्रूट चाट मैंने बनाई है वो माशाल्लाह से तैयार हो चुके थे।
चना चाट जो है इस पर हम ये मैंने पापड़ी बनाई थी, इसमें मैदा लेके उससे थोड़ा सा घी, थोड़ा सा इसमें ऑयल शामिल किया था, थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ा सा नमक और आटा गूंद लिया था, फिर इसे मैंने रोटी बना के तो तल लिया था। इसके बगैर तो चाट जो है वो अधूरी होती है। शामिल करेंगे आलू, सेब और जो है आम, केला, अब थोड़ा सा हम इसमें थोड़ा सा हल्का सा डालेंगे चाट मसाला। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, मैंने जो है वो अपने टेस्ट के हिसाब से हल्का सा डाला है। थोड़ी सी आइस शुगर शामिल करेंगे, क्रीम शामिल करेंगे, 1 चम्मच हम दूध शामिल करेंगे। तो ये हमारी चना चाट है, चना चाट, और ऊपर मैंने पापड़ी डाली है। ये आप ऑप्शनल, आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो ना सही। ये हमारी फ्रूट चाट है, क्रीम के साथ बनाई है। और ये हमारी जो है बगैर क्रीम के चाट है, क्योंकि जिसको पसंद है वो क्रीम के साथ खा सकता है, जो क्रीम के साथ नहीं खाता वो विदाउट क्रीम के साथ खा सकता है। ये हमारा जो है वो रशियन सलाद है। तो ये मैंने ड्राई फ्रूट रखे हैं, जिसे ये होता है कि जिसका दिल चाहे वो डाल सकता है। ये मैंने थोड़े से काटे हैं बस दिखाने के लिए, वरना बाहर के रखते हैं कि जिसका दिल करे वो डाल ले चाट में या सैलेड में। मैंने आज माशाल्लाह से बहुत मेहनत से बनाई है। उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।